नमस्कार, जेएमपी वेदर चैनल पर एक बार फिर से आप सभी दर्शकों का स्वागत है। 9 जुलाई 2021 को कैसा रहेगा देश भर में मौसम का मिजाज, इसके बारे में इस वीडियो में विस्तार से बताएंगे। दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान में कब देगा दस्तक मानसून? भाई, मानसून हुआ सक्रिय मध्य भारत के बाद अब उत्तर भारत में भी भारी बारिश का अनुमान है। पिछले 24 घंटों के दौरान देश के अधिकतर राज्यों में सामान्य बारिश दर्ज की गई। पूर्वी भारत में 1 जून से अब तक 1% कम बारिश हुई है। वहीं उत्तर पश्चिम भारत में 16% कम बारिश दर्ज की गई है। मध्य भारत में भी 7% कम बारिश हुई है, जबकि दक्षिण भारत में 2% अधिक बारिश दर्ज की गई है। इस प्रकार 1 जून से अब तक 5% कम बारिश देश भर में दर्ज की गई है। पिछले 24 घंटों के दौरान देश भर में 4% कम बारिश हुई है, यानी कि दक्षिण पश्चिम मानसून की बारिश में सुधार हुआ है और सामान्य बारिश के लगभग दर्ज की गई। इस प्रकार छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, गांगे, पश्चिम बंगाल, तेलंगाना, विदर्भ के कई भागों में काफ़ी भारी बारिश पिछले 24 घंटों के दौरान देखी गई है। जिसके अलावा दक्षिण भारत से कोंकण, गोवा, मध्य महाराष्ट्र तक और पूर्वोत्तर राज्यों के भी अनेक हिस्सों में बारिश हुई है। उत्तर प्रदेश के उत्तर पूर्वी क्षेत्र, बिहार के तराई वाले क्षेत्रों में भी भारी बारिश दर्ज की गई है। लाइव लाइट में भी आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश के कई इलाकों में, वहीं उत्तर प्रदेश के भी कुछ क्षेत्र, बिहार के दक्षिणी भागों, छत्तीसगढ़ के उत्तरी क्षेत्र, मध्य महाराष्ट्र के आसपास गरज चमक के साथ बारिश देखी जा सकती है। वहीं मौसम प्रणालियों की बात की जाए तो सौराष्ट्र, कच्छ के आसपास, पाकिस्तान के दक्षिणी क्षेत्र से लगे हुए क्षेत्र के आसपास चक्रवाती हवा का क्षेत्र बना हुआ है। एक पंजाब के आसपास भी चक्रवाती हवा का क्षेत्र बना हुआ है। वहीं झारखंड के पूर्वी क्षेत्र, उड़ीसा के उत्तरी क्षेत्र के आसपास एक कम दबाव का क्षेत्र भी मौजूद है। वहीं इसी से होती हुई मानसूनी द्रोणिका उड़ीसा के उत्तरी क्षेत्रों से उत्तर प्रदेश के मध्य और हिमाचल प्रदेश के दक्षिणी क्षेत्रों तक बनी हुई जो दक्षिण की ओर खिसक रही है, जो मध्य प्रदेश के उत्तरी क्षेत्र में 24 घंटों के दौरान पहुंच सकती है। वहीं उत्तरी दक्षिणी ट्रफ की बात की जाए तो छत्तीसगढ़ से होती हुई कर्नाटक के केरल तक बनी हुई है। वहीं अंडमान सागर के आसपास भी एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र बन रहा है, जो जल्द ही आंध्र प्रदेश के तटीय और उड़ीसा के दक्षिणी क्षेत्र पर 11-12 जुलाई को कम दबाव के रूप में पहुंच सकता है। अब जानते हैं देश भर के मौसम पूर्वानुमान के बारे में। 9 जुलाई को कैसा रहेगा देश के तमाम राज्यों में मौसम का हाल। सबसे पहले उत्तर पश्चिम भारत से शुरुआत करते हैं, जहां पर जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बाल्टिस्तान में 2 दिनों के दौरान मौसम साफ बना रहेगा, जबकि हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड के अधिकतर हिस्सों में बारिश का अनुमान है। 24 घंटों के दौरान उत्तराखंड के कुछ इलाकों में भारी बारिश का भी अनुमान है। पंजाब के सभी क्षेत्रों, हरियाणा के उत्तरी क्षेत्रों के 1-2 स्थानों पर गरज के साथ हल्की बारिश या बूंदाबांदी की संभावना, कुछ स्थानों पर आंधी भी चल सकती है। दिल्ली सहित पूर्वी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी गरज के साथ हल्की से मध्यम बारिश का अनुमान है। कुछ स्थानों पर तेज हवाएं चलने की भी संभावना बनी हुई है। इसी प्रकार राजस्थान के पूर्वी क्षेत्रों में भी मध्य प्रदेश से लगे भागों में हल्की से मध्यम बारिश का अनुमान है। कोटा, उदयपुर, प्रतापगढ़ के आसपास तेज बारिश भी देखी जा सकती है, जबकि पश्चिमी राजस्थान में मौसम साफ बना रहेगा। वहीं 24 घंटों के बाद हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के 1-2 स्थानों पर भारी बारिश का अनुमान है। इसी प्रकार राजस्थान के पूर्वी क्षेत्रों में भी तेज बारिश देखी जा सकती है। वहीं 11 जुलाई से पंजाब, हरियाणा के दक्षिणी भागों, दिल्ली, चंडीगढ़, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के शेष भागों में दक्षिण पश्चिम मानसून दस्तक दे सकता है। वहीं राजस्थान के भी उत्तर पूर्वी क्षेत्र, चूरू, अलवर, जयपुर, राजधानी जयपुर के आसपास भी दक्षिण पश्चिम मानसून पहुंच सकता है। मध्य भारत के मौसम की बात की जाए तो पूर्वी पश्चिमी मध्य प्रदेश के अधिकतर हिस्सों में बारिश का अनुमान है। इसी प्रकार विदर्भ, छत्तीसगढ़ के भी अधिकतर क्षेत्रों में बारिश का अनुमान है। पश्चिमी मध्य प्रदेश के खंडवा, खरगोन, रायसेन, होशंगाबाद, हरदा, सीहोर जिले के आसपास भारी बारिश का भी अनुमान है। पूर्वी मध्य प्रदेश के भी 1-2 स्थानों पर तेज बारिश हो सकती है। वहीं दक्षिणी कोंकण, गोवा में भी भारी बारिश का अनुमान बना हुआ है। पुणे, मुंबई में भी तेज बारिश देखी जा सकती है, जबकि मध्य महाराष्ट्र, मराठवाड़ा में गरज के साथ हल्की बारिश देखी जा सकती है। गुजरात, सौराष्ट्र, कच्छ में हल्की बारिश या बूंदाबांदी की संभावना है। 2 दिनों के बाद गुजरात में भी भारी बारिश देखी जा सकती है। वहीं पश्चिमी मध्य प्रदेश में 2-3 दिनों के दौरान भारी बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। पूर्वी मध्य प्रदेश में भी इसी प्रकार बारिश बनी रहेगी। पूर्वी भारत की बात की जाए तो बिहार, गांगे, पश्चिम बंगाल में गरज के साथ हल्की बारिश देखी जा सकती है। झारखंड, उड़ीसा के 1-2 स्थानों पर तेज बारिश का भी अनुमान है। उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, पूर्वोत्तर राज्यों के असम, मेघालय, त्रिपुरा, नागालैंड, मणिपुर में भी भारी बारिश देखी जा सकती है। दक्षिण भारत की बात की जाए तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह, केरल, तटीय कर्नाटक, लक्षद्वीप समूह में भी भारी बारिश का अनुमान है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में 2 दिनों के दौरान काफ़ी मूसलाधार बारिश देखी जा सकती है। रायलसीमा, उत्तरी तेलंगाना के कुछ इलाकों में भी तेज बारिश का अनुमान है, जबकि तमिलनाडु, तेलंगाना के शेष भागों में गरज के साथ हल्की बारिश का अनुमान है।